कभी भी अपने हाथ को इसके अंदर मत डालना। पर अगर आपसे रहा नहीं जाता और आप अपने हाथ को इसमें डाल देते हो तो क्या होगा उसे जानने से पहले अगर आप कोई भूत वूत से बिल्कुल भी नहीं रखते हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट्स में अपने अपने भगवान का नाम लिख के जय श्री राम भी लिख दो। दरअसल चाइना में कुछ दिनों से ये गैजेट बड़ा ही वायरल हो रहा है, जिसकी वजह से लाखों लोग इस चीज को खरीद भी रहे हैं, क्योंकि एक लाइट डिटेक्टर है जिसमें आपको अपने हाथों को इसके मुंह में डालना होता है और जब भी कोई सवाल पूछता है तो आपको उसका सही जवाब देना होगा। और अगर आप सही जवाब दे भी देते हो तो इसमें एक हरे रंग की लाइट आती है, और अगर आप झूठ बोल देते हो तो ये गैजेट आपको जोरों का करंट दे देगा।